फ्रेंड्स, तो ये व्लॉग आपके साथ शेयर कर रहे हैं। काम करने जा रहे हैं, परिंदे रेस्क्यू करने जा रहे हैं। वीडियो पूरी देखिए। और भाग के 3 आदमी है मेरे साथ। वीडियो पूरी देखनी है आपने। बड़ा मज़ेदार व्लॉग होने लगा हमारा। और एक परिंदा हम जो है वो रेस्क्यू करने जा रहे हैं। सो मेरे ख्याल में ड्यूल कैमरा यूज़ करते हैं अभी, और उसमें मज़ा आएगा। ओके, देखें ये हमारा ड्यूल कैमरा जो है वर्किंग कर रहा है। और हम जा रहे हैं। यहाँ पे सामने जो आपको नज़र आ रहा है, जूम करके दिखाता हूँ, ये दरख्त, ये पीपल का दरख्त है। इसके नीचे ही जो कार्रवाई वो हमने डालनी है। और ये 2-3 लोग हैं जो यहाँ पे मेरे साथ, कज़न, और इन्होंने ही जो है परिंदे को रेस्क्यू करना है। सो कीप वाचिंग। भाग के। और ये भी आपको दिखा ले सकते हैं कि ये जो कपास है, ये इसको बोलते हैं ये अगेती कपास, यहाँ पे हो रही है। आजकल इसकी बिजाई थी और ये 5-7 दिन में इसको निकले हुए। सो वी आर गोइंग। तो परिंदा जो है यहाँ पे बाइक के साथ टकराया। और क्या हुआ है परिंदे को? मोटरसाइकिल के साथ। अच्छा, मोटरसाइकिल के साथ टकराया है। सो कीप वाचिंग। देखते हैं किस साइड पे है वो। इसको थोड़ा ऊपर कर देते हैं। और कवे यहाँ पे बोल रहे हैं, और कवों को हम जो है देखें कि कवे किस साइड पे बोलते हैं, उसी तरह साइड पे हम जाएंगे। सो फुल्ली द हेड शेड देखो यार है। और ये देखें, ये देखें, ये जा रहा है नीचे। है कोई चीज़ इधर नीचे से जो है, ये ऐसा लगता है जैसे बाहर वे खड़े ना। चेक कर। हाँ नहीं है, बारह खेली ना होगी। और ये देखें, ये आ रहा है अंदर से, और इधर से कुछ नहीं मिला। कहाँ पे हो? इसको बोलते हैं जी मेरे ख्याल में तुम अच्छा बच्चा बोलते हैं। अच्छा, तो परिंदे यहाँ पे बोल रहे हैं। देखो यार, कुत्ता कोई नहीं। हाँ कर रही लड़ी में रखना चाहिए। हाँ पीपल तो वो आई, इधर देखो तारा नहीं। मैं इधर से होके जा रहा हूँ। और कहाँ पे गया वो जो परिंदा है? सो ट्रैक तो करना है हमने। वेखो और इधर बच्चो पे हो, और चक्कर पीछे वेखो ना, खेले ही ना पियो वे किदाई। इधर से मैं देखता हूँ। खाले को और ही बोलते भाई, खालों को। ओ भाग गया भाईजान। 10 went away somewhere. ओ ए किथे यो तो नहीं। नहीं मिला, बिल्कुल नहीं मिलने का नाम ही नहीं ले रहा। ओह माय गॉड। अच्छा चलो कोई नहीं। वीडियो किसने लाइक किया, सब्सक्राइब किसने किया, फॉलो किसने किया? भाई जान कर दें आप ऐसे वीडियो देखने के लिए। परिंदा इधर था लेकिन वो भाग गया है कहीं। परिंदा बड़ा लाजवाब था, रेस्क्यू करने आए थे हम। और बाइक के साथ लगा, हमें रिपोर्ट हुआ और उसी वक्त हम भाग के आए हैं। सो इसके अंदर भी नहीं मिला। पुलिस वे क्या ये जाती पाक रही होती, मजीद कार्रवाई कर। वेट
कोई नहीं। अच्छा इधर हो हाँ, ये एक हिस्सा बच गया है। हाँ कहाँ तो बुलेंदे पन कहाँ की नहीं ठीक है नहीं थे वे क्या नाल नाल हर खेल जाती मारो, हर खेल जाती मारो। यहाँ पे ड्यूल कैमरा का एक और फंक्शन लगाते हैं, देखते हैं। कर दिया जी हमने राउंड और परिंदा फिर भी नहीं मिल रहा। वैसे इसके साथ कोई उसका लेन देन नहीं है, राउंड करें या कि उसको जैसा ही करें। कवे बहुत बोल रहे हैं ऊपर, इन्होंने देखा हुआ है, हमें नहीं मिल रहा। आई डोंट नो कि व्हाट इज़ द प्रॉब्लम। एक और आपको मैं दिखाना चाहता हूँ ये नया तरीका कि यहाँ पे कवे वगैरह डरते रहें, परिंदे डरते रहें, नीचे सब्ज़ी में ना। उन्होंने स्टैंड किया है एक क्लॉथ को, कपड़े हैं किसी। सो तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, मिलते हैं फिर। परिंदा भी ढूंढ रहे, अगर मिलता तो इस वीडियो में दे देंगे, वरना सी यू लेटर। हमारा फ़ैन दौड़ के आ रहा है। आ मट्ठा यार, मट्ठा खेलना वंजना आ खेलना बनना है बड़े। हाँ ओ तो इधर गया, ओ पक्की ढाया ने किधर गया? कोई नहीं पता। हाँ किधर बनना बताऊं? उसे नासर खान गुलेंदा बताऊं। ओनु गुलांदा बताऊं? हाँ क्यों खैरी खैरी मुक्कल के मारी उन्हें चोरी नहीं थे बड़े। ला ना वीडियो जे बनाइंदा खला ला बड़े ला ना फेमस हो वैसे तू ना लाइन चैनल तो नहीं था। चलो तेरी नहीं समझेंगे, नॉट अलाउड है बंदा।